अमेज़न रेन फॉरेस्ट को बचाने के लिए ब्राजील और फ्रांस अगले 4 सालों में 1 बिलियन यूरोस की इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। फ्रेंच प्रेसिडेंट इमानुएल मैक्रोन ब्राजीलियन प्रेसिडेंट लुइस इनासियो लुआ दा सिल्वा से मिलने ब्राजील के बेलम सिटी में पहुंचे, जहां अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बारे में बात हुई एंड इस इन्वेस्टमेंट प्लान की अनाउंसमेंट हुई। प्रपोज्ड 1 बिलियन यूरोस प्राइवेट एंड पब्लिक इन्वेस्टमेंट के थ्रू रेज होगा। साथ ही कार्बन मार्केट भी क्रिएट किया जाएगा, जिनमें उन कंट्रीज को अवार्ड दिया जाएगा जो नेशनल कार्बन सिंक्स में इन्वेस्ट करते हैं। अमेज़न रेन फॉरेस्ट एक ऐसा इकोसिस्टम है जो कार्बन एमिशन कम करके हमें क्लाइमेट चेंज से लड़ने में हेल्प करता है, इसलिए इस इनिशिएटिव से एनवायरमेंट में काफी सुधार आ सकता है। बट ये इन्वेस्टमेंट प्लान अभी इनिशियल स्टेज में है और एनवायरमेंट में ऑलरेडी इरिवर्सिबल डैमेज हो चुका है, इसलिए हमें अपने प्लैनेट को सेव करने की कोशिश करते रहनी चाहिए।